तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं हैप्पी सिंह और आप देख रहे हैं अपनी गराज। तो आज जब हम गराज में अपनी सफारी को टेस्ट ड्राइव पर लेकर जाते हैं तो पता चलता है कि गाड़ी के लेफ्ट साइड के बैक व्हील पे साउंड आ रही होती है। तो हमें इस गाड़ी में गियर ऑयल, इंजन ऑयल के साथ व्हील क्लीनिंग और ऑयलिंग की सर्विस करनी होती है। तो हम गाड़ी को वापस गराज पर लाकर सर्विस शुरू कर देते हैं। जैसे घुसती रहे हमने इस गाड़ी में 3 डब्बे गियर ऑयल्स के डाले और ऊपर से डालने का कोई सुविधा नहीं था, इसलिए हमने नीचे से ही गियर ऑयल डाल दिया। गाड़ का दिखा रहा है शाबाश पूरा टेस्ट ड्राइव तो बढ़िया लेने वाले हैं कि ना। सब गाड़ी के तो जब हम गाड़ी की सर्विस करके टेस्ट ड्राइव पर जाते हैं तो देखते हैं कि गाड़ी के एक व्हील से आवाज़ आ रही है। कहीं ना कहीं कुछ तो सट रहा है। आज उस गाड़ी को कंप्लीट करके देना है टाटा सफारी। चक्का में आवाज रह गया। देख पता वो कहाँ से उलटना ड्राम उलट हमको पता है क्या लग रहा है, इकरा में फंस रहा है ना, तब आवाज कर रहा है। उसमें नहीं है तो पता तो देख रहे हैं वासी से इससे रहता है लॉजिक तो है। भाषा ना बोलबा कोनो विषय में। अरे ना बोलूँगा हल्का उठाओ रुक जा बढ़ावा।
पीछे आओ पीछे। आवाज यही चकवा में है। आवाज इस चक्का में है। बैठे।